हेलो दोस्तों, वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। अस्पी कंपनी का 4 स्टॉक ब्रश कटर आ चुका है हमारे पास रिपेयरिंग में। यह ब्रश कटर स्टार्ट नहीं हो रहा है, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ रहा है। ब्रश कटर 4 स्टॉक है या 2 स्टॉक कैसे पहचानेंगे? देखिए दोस्तों, यहाँ पर है ऑयल कैप, यहाँ पर 100 ml इंजन ऑयल लगता है। दोस्तों, किसी भी मशीन को स्टार्ट करने से पहले, रिपेयरिंग करने से पहले मैं पेट्रोल टैंक में पेट्रोल चेक करता हूं। आप भी चेक कर लीजिए। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ होना चाहिए। ये देखिए, फ्यूल टैंक में फ्यूल भरा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। दोस्तों, कस्टमर ने जैसा कि मेरे को बताया, यह 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, ऐसे में हम सबसे पहले एयर फिल्टर कवर को खोलेंगे और एयर फिल्टर चेक करेंगे। दोस्तों, कई बार एयर फिल्टर से भी प्रॉब्लम होता है। आपके पास 2 स्टॉक ब्रश कटर है या 4 स्टॉक ब्रश कटर, बिना एयर फिल्टर का सही चलता है और जब एयर फिल्टर लगाता हूं तो मशीन बंद हो जाता है, ऑफ हो जाता है। तो आप ऐसे में एयर फिल्टर को चेंज कीजिए और एक नया एयर फिल्टर लगाइए। ये देखिए दोस्तों, ये है एयर फिल्टर। यह एयर फिल्टर फोम का है, तो फोम वाला एयर फिल्टर आप पेट्रोल से वॉश कर सकते हैं। अगर आपके मशीन में पेपर वाला एयर फिल्टर लगा हुआ है तो पेपर वाला जो एयर फिल्टर है वो एयर से क्लीन होगा, तो एयर से क्लीन कर सकते हैं पेपर वाला एयर फिल्टर। एयर फिल्टर को आप ध्यान से देखिए। देखिए, एयर फिल्टर में पेट्रोल आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। कार्बोरेटर साइड से एयर फिल्टर में पेट्रोल आ रहा है। आपके मशीन में भी इस तरह का कार्बोरेटर से पेट्रोल आ रहा है, एयर फिल्टर में पेट्रोल आ रहा है, तो आपको कार्बोरेटर को क्लीन करके देखना चाहिए। कार्बोरेटर क्लीन करने से नहीं होता है, तब आप कार्बोरेटर को चेंज कीजिए और एक नया कार्बोरेटर लगाइए। बहुत लोग ऐसा करते हैं कि मशीन को चौक में चलाते हैं। चौक में मशीन नहीं चलाना है। अगर आप ब्रश कटर मशीन को चौक में चलाएंगे तो आपके मशीन का डैमेज हो जाएगा कार्बोरेटर। जब भी आप मशीन को चलाएंगे, चौक लीवर नीचे रहेगा, कार्बोरेटर का होल खुला हुआ होना चाहिए। किसी भी ब्रश कटर मशीन को स्टार्ट करने से पहले प्राइम बल्ब को हम 4 से 5 बार प्रेस करेंगे। कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को हम 4 से 5 बार प्रेस करेंगे। प्राइम बल्ब को प्रेस करने पर देखना है कार्बोरेटर का प्राइम बल्ब फटा हुआ, कटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए। पाइप भी चेक कर लीजिएगा, पाइप कटा हुआ, फटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए। चेक कर लीजिए। चलिए फिर स्टार्ट करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, रिकॉइल स्टार्टर लॉक हो गया है। रिकॉइल स्टार्टर वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, ऐसे में हम सबसे पहले इंजन ऑयल चेक करेंगे। ऑयल कैप खोलकर हम इंजन ऑयल चेक करेंगे। इंजन में ऑयल होना चाहिए। अगर इंजन में ऑयल नहीं रहेगा, इंजन लॉक हो जाएगा, रिंग पिस्टन डैमेज हो जाएगा, रिंग टूट सकता है, पिस्टन टूट सकता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इंजन में ऑयल है बट कम है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इंजन में ऑयल है बट कम है। इसमें 100 ml इंजन ऑयल डालना पड़ता है। हर 4 स्टॉक ब्रश कटर में इंजन ऑयल डालना पड़ता है। जो मोबिल और जो ऑयल आप बाइक में डालते हैं वो डाल सकते हैं। सर्वो का 20W40 इंजन ऑयल का इस्तेमाल कीजिए। यह ऑयल बहुत ही अच्छा रहता है। जैसा कि मैंने चेक करके आपको दिखाया, इंजन में ऑयल है बट कम है। तो ऐसे में हम रिकॉइल स्टार्टर को चेक करेंगे। रिकॉइल स्टार्टर भी डैमेज हो सकता है या स्प्रिंग डैमेज हो सकता है। कई बार ऐसा होता है कि रिकॉइल स्टार्टर डैमेज होने से इंजन लॉक हो जाता है, रिकॉइल स्टार्टर वर्क नहीं करता है। तो हम रिकॉइल स्टार्टर को चेक करेंगे। 4 mm का 3 एलेंकी बोल्ट स्टार्टर में लगा हुआ है। 3 एलेंकी बोल्ट खोलकर बाहर निकालेंगे तो रिकॉइल स्टार्टर बाहर आएगा। देखिए, रिकॉइल स्टार्टर बाहर आ चुका है। यह है रिकॉइल स्टार्टर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर आप रिकॉइल स्टार्टर को ध्यान से देखिएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, रिकॉइल स्टार्टर बिल्कुल सही है। रिकॉइल स्टार्टर बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। सॉफ्ट स्प्रिंग एंड हार्ड स्प्रिंग दोनों बिल्कुल सही है। आपका ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको चेक करना चाहिए स्पार्क प्लग में करंट। स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए। नहीं आ रहा है तो स्पार्क प्लग को चेंज कीजिए, एक नया स्पार्क प्लग लगाइए। स्पार्क प्लग चेंज करने के बाद भी करंट नहीं आ रहा है, तब आप इग्निशन कॉइल को चेंज कीजिए। इग्निशन कॉइल भी डैमेज हो सकता है। देखिए, स्टार्ट पुली वर्क नहीं कर रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, स्टार्ट पुली वर्क नहीं कर रहा है। स्टार्ट पुली लॉक हो गया है। इस तरह का प्रॉब्लम होने से कुछ भी डैमेज हो सकता है, चेक करना पड़ता है। रिकॉइल स्टार्टर, क्लच, कैम व्हील, टाइमिंग बेल्ट, पिस्टन पिन, पिस्टन लॉक, स्पार्क प्लग, रिंग पिस्टन सिलेंडर, कुछ भी डैमेज हो सकता है। बिना चेक किए पता नहीं चलता है, चेक करना पड़ता है। स्पार्क प्लग को खोलकर हम देखेंगे। स्पार्क प्लग, कई बार ऐसा भी होता है कि लोग स्पार्क प्लग बड़े साइज का लगा देते हैं। स्पार्क प्लग बड़ा साइज का नहीं लगाना है। बहुत लोगों को मालूम नहीं होता है। स्पार्क प्लग लॉन्ग साइज का, ओवर साइज का लगा देते हैं। तो स्पार्क प्लग भी चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। स्पार्क प्लग को खोलकर हम चेक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, यह है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग खुल चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यह देखिए, यह है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग में देख सकते हैं कार्बन लगा हुआ है।
कार्बन को हम क्लीन करेंगे। स्पार्क प्लग को जब हम फिट करेंगे तो फिट करने से पहले स्पार्क प्लग का कार्बन क्लीन करना है। स्पार्क प्लग में कार्बन लगा हुआ रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। ये जो मैंने स्पार्क प्लग आपको दिखाया, यह स्पार्क प्लग इसी मशीन का है। देखिए अभी भी स्टार्ट पुली वर्क नहीं कर रहा है, स्टार्ट पुली नहीं घूम रहा है। तो ऐसे में हम क्लच चेक करेंगे, क्लच डैमेज हो सकता है। क्लच असेंबली को खोलकर बाहर निकालने के लिए हमें 4 बोल्ट खोलना पड़ता है। 5 mm का 4 एलेंकी बोल्ट खोलकर हम बाहर निकालेंगे तो क्लच असेंबली बाहर आ जाएगा। क्या आपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो बनाकर अपलोड करने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, बहुत समय लगता है। आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास मैकेनिक नहीं है। देखे जरा आसपास ना। किसान मशीन यूट्यूब चैनल खुद भी सब्सक्राइब कीजिए और लोगों से भी सब्सक्राइब करवाइए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ये देखिए दोस्तों, ये है क्लच। क्लच देख सकते हैं डैमेज हो गया है, क्लच का स्प्रिंग टूट गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्लच साइड से घिस गया है, दोनों साइड से घिस गया है क्लच। क्लच का स्प्रिंग नहीं दिख रहा है, क्लच का स्प्रिंग डैमेज हो गया है, क्लच का स्प्रिंग टूट गया है। देखिए यहाँ पर क्लच का स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, क्लच पूरी तरह से डैमेज हो गया है। और देखिए यहाँ पर गैप भी है, इस तरह से गैप रहेगा। देखिए क्लच में अगर यहाँ पर गैप रहेगा तो आपका ब्रश कटर मशीन स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा। देखिए यहाँ पर गैप है ना, इस तरह से गैप रहेगा तो मशीन स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा और ब्लेड घूमने लगेगा। ब्रश कटर स्टार्ट करते ही ब्लेड घूमने लगेगा, इंजन रेस हो जाएगा। तो ऐसे में आपको चेक करना है क्लच या क्लच स्प्रिंग, दोनों में से जो भी डैमेज हुआ है आप उसे चेंज कीजिए। क्लच अभी भी नहीं घूम रहा है तो मैं चेक करूंगा स्प्रिंग टूटा हुआ कहाँ गया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए स्प्रिंग टूटा हुआ यहाँ पर अटका हुआ है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्लच का जो स्प्रिंग टूटकर अटक गया है यहाँ पर। क्लच का मैं बोल्ट खोलूंगा। क्लच का बोल्ट खोलने के लिए आपको 17 नंबर का रिंग रेंच चाहिए। 17 नंबर का रिंग रेंच, डाल रेंच, गोटी हैंडल या किसी भी रेंज से आप खोल सकते हैं क्लच का बोल्ट। क्लच का बोल्ट खोलना बहुत ही आसान है। 17 नंबर का क्लच बोल्ट है ये। स्प्रिंग टूटकर लॉक हो गया है फ्लाईव्हील में, इसलिए क्लच का बोल्ट खुल गया। क्लच का बोल्ट ऐसे नहीं खुलता है, इसके लिए फ्लाईव्हील को लॉक करना पड़ता है एलेंकी लगाकर। एलेंकी लगाकर क्लच का बोल्ट किस तरह से खोलना है अभी मैं आपको खोलकर दिखाऊंगा। क्लच का बोल्ट खोलना बहुत ही आसान है। टूटा हुआ स्प्रिंग फ्लाईव्हील में अटका हुआ है तो मैं आपको निकाल कर दिखा देता हूँ। स्प्रिंग जो टूटा हुआ है, क्लच का जो स्प्रिंग है वो टूटकर यहाँ देखिए अटक गया है फ्लाईव्हील में। ये देखिए क्लच का जो स्प्रिंग है वो टूटकर यहाँ पर अटक गया था फ्लाईव्हील में। ये देखिए यह है क्लच का स्प्रिंग। पहला तो ये है कि आप फ्लाईव्हील को लॉक करके क्लच का बोल्ट बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। अगर आप इस तरह से खोलना नहीं चाहते हैं तो स्पार्क प्लग को खोलिए। स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालिए। ये देखिए स्प्रिंग बाहर आ गया है, ये है क्लच का स्प्रिंग। जैसा कि आप देख सकते हैं, देखिए क्लच का स्प्रिंग यहाँ से टूट गया था। आप चाहें तो पिस्टन को लॉक करके और क्लच का बोल्ट बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। इसके लिए आपको स्पार्क प्लग खोलना होगा। स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालिए। स्पार्क प्लग खोलने के बाद आपको सिलेंडर में रस्सी डालना है। रिकॉइल स्टार्टर का जो रस्सी होता है वो आपको सिलेंडर में डालकर पिस्टन लॉक करना है। पिस्टन को लॉक करके बोल्ट को खोल सकते हैं। ये देखिए जिस तरह से मैंने एलेंकी को लगाया है फ्लाईव्हील में, एलेंकी को फ्लाईव्हील में लगा कर लॉक कर लीजिए और बोल्ट को खोलिए। बोल्ट खोलना बहुत ही आसान है। ये देखिए इस तरह से बोल्ट खोल लीजिए और बोल्ट खोलने के बाद आपको चेक करना है। क्लच का बोल्ट खोलने के बाद आपको चेक करना है, इसमें वाशर लगा हुआ होना चाहिए। देखिए वाशर लगा हुआ है, ये पतला वाला वाशर पहले लगेगा इस तरह से। ये देखिए बोल्ट में वाशर चेक कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, लगा हुआ होना चाहिए। ये देखिए दोनों में वाशर लगा हुआ है। 2 वाशर और मिलेगा अंदर में। फ्लाईव्हील में 2 वाशर लगता है, मोटा वाला वाशर फ्लाईव्हील में लगता है। ये देखिए क्लच पूरी तरह से घिस गया है, डैमेज हो गया है। दोनों क्लच पूरी तरह से डैमेज हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों। ये देखिए क्लच घिस गया है। ये देखिए मोटा वाला वाशर, इस वाशर का मैं बात कर रहा था। 2 वाशर लगता है पहले फ्लाईव्हील में, 2 वाशर पहले लगता है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको 2 वाशर पहले लगाना है। एक वाशर यहाँ पर लगेगा और दूसरा वाला वाशर यहाँ पर लगेगा। फ्लाईव्हील में पहले आप मोटा वाला वाशर इस तरह से लगा लीजिए, उसके बाद आपको क्लच लगाकर बोल्ट लगाना है। 4 वाशर टोटल आपको लगाना है। अब देखिए फ्लाईव्हील बिल्कुल फ्री घूम रहा है। अब रिकॉइल स्टार्टर भी वर्क करेगा, इंजन बिल्कुल सही है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। फ्लाईव्हील घूम रहा है, इंजन भी वर्क कर रहा है, रिकॉइल स्टार्टर भी वर्क करेगा, आप कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए मैं क्लच लगाऊंगा इस मशीन में। यह मशीन में मैं एक नया क्लच लगाऊंगा। आपके पास 2 स्टॉक ब्रश कटर है या 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन का स्पेयर पार्ट्स लेना चाहते हैं घर बैठे ही, आप घर बैठे ही स्पेयर पार्ट्स खरीदना चाहते हैं तो अभी कॉल कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स कुरियर द्वारा। अभी कॉल कीजिए और ऑर्डर कीजिए स्पेयर पार्ट्स। वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड करने में बहुत समय लगता है दोस्तों,
यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है, वीडियो से कुछ भी फ़ायदा हो रहा है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास मैकेनिक नहीं है। देखिए जरा आसपास ना। किसान मशीन यूट्यूब चैनल खुद भी सब्सक्राइब कीजिए और लोगों से भी सब्सक्राइब करवाइए। अब आपको राइट साइड लॉक करना है। फ्लाई व्हील को लॉक करके उसके बाद बोल्ट को टाइट कीजिए। फ्लाई व्हील को आप अच्छी तरह से लॉक कर लीजिए एलेंकी डालकर। मैंने एलेंकी डालकर फ्लाई व्हील को लॉक कर लिया है। फ्लाई व्हील को लॉक करने के बाद ही आप एलेंकी क्लच का बोल्ट जो है वो टाइट करें। क्लच का बोल्ट फुल टाइट करें, लूज़ नहीं होना चाहिए। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ क्लच घुमाकर। ये देखिए अब बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, क्लच भी आराम से घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। जब भी आपके मशीन का क्लच या क्लच स्प्रिंग डैमेज निकले तो आपको चेक करना है क्लच ड्रम चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए क्लच जो पूरी तरह से घिस गया था उसके कारण से ये जो ड्रम है वो डैमेज हो गया है। क्लच ड्रम घिस गया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। कस्टमर को मैंने बताया, कस्टमर बोला अभी चलने दीजिए जब तक चल रहा है, बट ये जो क्लच ड्रम है दोस्तों यह डैमेज हो गया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस तरह से अगर क्लच ड्रम डैमेज रहेगा तो क्लच बार बार डैमेज होगा। ये देखिए क्लच का जो ड्रम है वो साइड से घिस गया है। मैंने कस्टमर को बताया आपके मशीन का क्लच और क्लच ड्रम दोनों डैमेज हो गया है। कस्टमर ने मेरे को बोला सिर्फ क्लच चेंज कीजिए, आप क्लच ड्रम को भी चेंज मत कीजिए, अगले बार जब मशीन रिपेयरिंग में दूंगा तब चेंज कर दीजिएगा, ऐसा कस्टमर ने मेरे को बोला। क्लच असेंबली को मैं फिट कर रहा हूं। क्लच असेंबली में 4 बोल्ट लगाना है। 5 mm का 4 एलेंकी बोल्ट फुल टाइट कर देना है। 5 mm एलेंकी लेकर 5 mm का एलेंकी से आपको बोल्ट को फुल टाइट करना है। दोस्तों हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। 2 स्टॉक ब्रश कटर है या 4 स्टॉक ब्रश कटर। देखिए रिकॉइल स्टार्टर को किस तरह से फिट करना है। बहुत लोगों को रिकॉइल स्टार्टर फिट करना नहीं आता है। रिकॉइल स्टार्टर सही से फिट नहीं करेंगे तो रिकॉइल स्टार्टर वर्क नहीं करेगा। देखिए अभी रिकॉइल स्टार्टर सही से बैठा हुआ नहीं है। रिकॉइल स्टार्टर को अच्छी तरह से बैठाना है आपको। स्टार्ट पुल्ली में अच्छी तरह से रिकॉइल स्टार्टर को बैठाना है। नहीं बैठ रहा है तो रिकॉइल स्टार्टर का जो रॉप है इसे आप इस तरह से खींचिए। रिकॉइल स्टार्टर का रॉप इस तरह से खींचिए। रिकॉइल स्टार्टर का रॉप खींचने से वर्क कर रहा है, फ्लाई व्हील घूम रहा है, तभी आप बोल्ट को टाइट करें। पहले आप रिकॉइल स्टार्टर को सही से बैठा लें। ऊपर में एक छोटा सा बोल्ट लगाना है एलेंकी बोल्ट, और जो नीचे का एलेंकी बोल्ट है वो लंबा लंबा रहता है जैसा कि आपने देख पा रहे हैं। मैं रिकॉइल स्टार्टर को किस तरह से फिट कर रहा हूँ, इसी तरह से आपको रिकॉइल स्टार्टर फिट करना है। और जो रिकॉइल स्टार्टर का जो बोल्ट है ना दोस्तों वो आप बहुत ही ज़्यादा टाइट ना करें। अगर आप रिकॉइल स्टार्टर का बोल्ट बहुत ही ज़्यादा टाइट करेंगे तो रिकॉइल स्टार्टर का जो रॉप है, रस्सी है, वो वर्क नहीं करेगा। स्टार्टर रॉप खींचने से रस्सी अटक जाएगा। रिकॉइल स्टार्टर का बोल्ट बहुत ज़्यादा टाइट ना करें। रिकॉइल स्टार्टर का रस्सी फंस रहा है, ऊपर आकर लॉक हो जाता है, तो ऐसे में आप बोल्ट को थोड़ा सा लूज़ करें, थोड़ा ढीला करें, सही हो जाएगा। स्पार्क प्लग को मैंने क्लीन कर लिया है। स्पार्क प्लग को आप भी क्लीन कर लीजिए। स्पार्क प्लग में कार्बन लगा हुआ नहीं होना चाहिए। स्पार्क प्लग बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। देखिए मैंने स्पार्क प्लग को क्लीन कर दिया है। हर 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन का स्पार्क प्लग एक जैसा नहीं होता है, सभी का अलग अलग होता है। किसी का स्पार्क प्लग आपको थोड़ा छोटा मिलेगा, किसी का थोड़ा बड़ा मिलेगा, तो आप देख कर लगाइएगा। आपके मशीन में जो आपको वैसा ही स्पार्क प्लग लगाना है। स्पार्क प्लग को आप जब भी फिट करें पहले आप हाथ से इसे फुल टाइट कर लें। स्पार्क प्लग को पहले हाथ से फुल टाइट कर लें। जब हाथ से फुल टाइट हो जाए उसके बाद आप प्लग रेंच लेकर इसे फुल टाइट करें। स्पार्क प्लग को देखकर सीधा लगाना है। अगर आप स्पार्क प्लग को सही से फिट नहीं करेंगे तो आपके मशीन का डैमेज हो जाएगा। स्पार्क प्लग और सिलेंडर देखकर अच्छी तरह से फिट कीजिए। स्पार्क प्लग फुल टाइट करने के बाद प्लग कैप लगाना है। जब आप प्लग कैप लगाएंगे तो आपको चेक करना स्पार्क प्लग का जो कैप है वो लूज नहीं होना चाहिए। स्पार्क प्लग का कैप टाइट होना चाहिए।
यह वीडियो पूरा एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।